हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू एडिटिंग वीडियो। तो चलिए मैं आपको एक वाटर ड्रॉप फोटो एडिट करके बताने वाला हूं। तो अभी मैं लाइट रूम के अंदर जा चुका हूं। तो लाइट रूम के अंदर जाने के बाद ऑल फोटो पर क्लिक कर यहां पे मैं अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फ़ोटो हो गया सेलेक्ट। यहाँ पे अभी सर्च हो रहा है। सर्च होने के बाद आप देख सकते हैं टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम क्रोम से लोड किए हैं जो यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट बैकग्राउंड जो है, और 2-3 चेक कर रहा हूँ कौन हमको अच्छा लग रहा है। जो अच्छा लगेगा उसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो देख सकते हैं अभी हमको यही ब्लैक एंड वाइट अच्छा लगेगा। देख सकते हैं ये यही अच्छा है, इसी को मतलब रहने देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं इसको कर लेता हूँ डन। ऊपर से डन करने के बाद इधर से आ जाता हूँ मिक्स वाले ऑप्शन पे। मिक्स वाले ऑप्शन पे थोड़ा सा फेस को वाइट कर देता हूँ। अभी जो मेरा फेस है थोड़ा सा रेड एंड थोड़ा सा वाइट कर दूंगा। देख सकते हैं आप कितने मतलब कलरिंग से हो रहा है मेरा फेस वाइट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा हो गया फ़ोटो वाइट। यहाँ पे जो सेचुरेशन हुए तो किए हैं वो सब मतलब बैकग्राउंड का है। मेरा बैकग्राउंड ब्लैक हो गया है, आप देख सकते हो वहाँ पे। यहाँ पे होने के बाद ये सब मेरा ठीक है, सेटिंग वोटिंग सब मतलब ठीक है। इसके बाद इसको शेयर कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आप शेयर कर लेंगे इसको स्केच बुक के अंदर, जो वहाँ पे फेस स्मूथ किया जाता है। तो देख सकते हैं फाइनली हमने आज यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली हमने आ चुके हैं स्केच बुक के अंदर। स्केच बुक के अंदर आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या करेंगे, इसको देख सकते हैं स्मॉच राउंड पे क्लिक कर इसको मतलब जो है जो फ़ोटो यहाँ पे आप अपना सेटिंग देख लेना है आपको। यहाँ पे देख सकते हैं अब इसको करने लगेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे कितने बारीकी तरीके से हो रहा है। यहाँ पे मेरा फेस स्मूथ यहाँ पे होने के बाद थोड़ा सा इसको कम या वैसे ही आपको मतलब जितना अच्छा लगे उतना कर लेना है आपको, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद देख ले सकते हैं आप यहाँ पे कितना बारीकी तरीके से मेरा फेस वाइट हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ ब्लैक है वहाँ वहाँ मैं वाइट कर दूंगा इसी से, मतलब उसी पे आप 2-3 राउंड चलाइएगा, वहाँ पे आपका जो ब्लैक है वो वाइट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपका वीडियो कर लेता हूँ फास्ट, तो आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा फ़ोटो हो गया। इसको भी थोड़ा सा कर लेंगे, जो मेरा जो नीचे का पार्ट है उसको कर रहे हैं अभी। यहाँ पे देख सकते हैं इतना हो जाने के बाद देख सकते हैं मेरा फ़ोटो कितना गजब दिखने लगा। और फाइनली हमने आ चुके हैं अब स्नैपसीड के अंदर। और यहाँ पे अपना क्या करेंगे, थोड़ा सा सेचुरेशन को बढ़ा के फेस को थोड़ा रेड कर लेंगे। उतना हो जाने के बाद थोड़ा सा अब यहाँ पे जो है ब्लैक बैकग्राउंड है उसको दूसरा बैकग्राउंड लगा देंगे। तो यहाँ पे हम पहले ही से क्रोम से एक बैकग्राउंड पीएनजी लोड करके रखा हूँ। चलिए यहाँ पे जो है मेरा पीएनजी यहाँ पे है, इसको सिलेक्ट कर जो इस पर क्लिक कर लेंगे, पूरा इसको शो कर लेंगे। पूरा इसको ऊपर जो है ब्रश वाले आइकन को चूज़ करेंगे। यहाँ ब्रश है उसको चूज़ कर लेंगे। उसके बाद है इसको पूरा 100 कर देंगे। देख सकते हैं ऊपर के पूरा 100। उसके बाद जो है देख ही सकते हैं मेरा बैकग्राउंड कितना झकास से हो रहा है। यहाँ पे जहाँ जहाँ वो मेरा एटी पे हो रहा है, जो मेरा कपड़े पे हो रहा है उसको हम हटा दूँगा बाद में। तो आप देख सकते हैं कितने बारीकी तरीक़े से हो रहा है। चलिए अब यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा सा कर लेता हूँ फास्ट, क्योंकि वीडियो ज़्यादा देर का हो जाएगा तो आप लोग देख नहीं पाएंगे। चलिए आप मैं वीडियो कर लेता हूँ यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट, तो लास्ट तक मेरे वीडियो पर।
तो आप देख सकते हैं कितना गजब तरीक़ा से, कितना औसम तरीके से मेरा फ़ोटो हो गया यहाँ पे। तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे बिफोर आफ्टर दिखाऊंगा। यहाँ पे देख सकते हैं बिफोर आफ्टर यहाँ पे देख सकते हैं कितने औसम तरीक़ा से मेरा फेस जो है, मतलब मेरा बैकग्राउंड जो है वो भी चेंज हो गया। थोड़ा सा इसको हाइड कर लेंगे, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा साफा कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे तक मिलते हैं अगला वीडियो में। बाय।